माय नेम इज़ बिलाल और मैं एमटी चैनल की तरफ से फिर हाजिर हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अपना टाइम के लिए। आज मैं जो वीडियो लेके आया हूँ उसमें बहुत ही अमेजिंग और दिलचस्प मालूमात है। आज हम खुद घर पे अपना एक कीबोर्ड बनाएंगे, जिसके लिए हमें मुख्तलिफ़ चीज़ों की ज़रूरत होगी, लाइक सम टूल्स, 4 scales and a straight scale, 4 scale like this, 4 type scale, and straight wise is this like straight pechkes, and this is normally used in every home. So this 2 type of tools and one data cable for USB jack for using this for connect your computer. एक ये इस USB केबल की ज़रूरत है, एक ये डाटा चिप की ज़रूरत होगी जिसके अंदर 3 एलईडियाँ, एक कैपेसिटर और ये नॉर्मल किट आपको बाज़ार से मिल जाएगी। इसके अंदर आप जस्ट एक जैक, ये जो जैक आपका USB जैक है ये इसमें अटैच होगा, और एक ये किट आपकी, ठीक है। कैप लॉक, न्यूमेरिक, स्क्रॉल लॉक की के लिए आपके ये 3 लाइट्स, और उसके फिटिंग के लिए एक ये रॉड टाइप है, ये आप लगा लीजिए। एक पेपर रबड़ का एक टुकड़ा, छोटा स्मॉल पीस ऑफ रबड़, ठीक है। किसी भी ख़राब कीबोर्ड की एक शीट ले लें ये, एंड उसी कीबोर्ड की आपको जो है ये रबड़, जो प्रेसिंग रबड़ यूज़ होती है, और ऑफ कोर्स इन लास्ट मोमेंट आपकी कीपैड की फिटिंग, अपर फिटिंग एंड इट्स अ डाउन फिटिंग। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले डाउन फिटिंग को लें आप, इसके ऊपर जो है आप अपनी सबसे पहले मैकेनिकल शीट लगेगी, ये आपकी मैकेनिकल शीट, इसको आप इसके ऊपर बिछाएं। लुक लाइक दिस। इसके नीचे एक रबर का पीस रख लें ताकि जो है ये आपका नीचे से प्रेसिंग के लिए आसान रहे जब ये कनेक्ट हो, लाइक दिस। उसके बाद आपका जो है ये पीस अटैच होगा। ध्यान से ये रबड़ जो है कहीं से फटे या ब्रेक मत हो, बिकॉज इसके फटने से, ब्रेक होने से जो आपकी की प्रेसिंग की जो यूजेज है की सॉफ्ट होने के बजाय हार्ड हो जाएगी, और सम टाइम आपकी की प्रेस भी नहीं होगी। सो ये बहुत ही केयर के साथ लगाइएगा। उसके बाद ये किट आप इसके ऊपर लगाएं, जस्ट लाइक दैट। ये जो नीचे आप देख रहे हैं ये इसके ऊपर लगेगा, ठीक है। ये देखें क्लोज, इसके नीचे कार्बन पॉइंट्स हैं, ठीक है। ये इसके ऊपर प्रेस होंगे, ये देखें। लाइक दैट, ठीक है। उसके बाद ये इसकी फिटिंग इसके ऊपर रख दें। उसके बाद इसको कस लें। लाइक दिस, जस्ट सी डैट। ज़्यादा कसना नहीं है ताकि जो आपकी ओके गाइस,
ये ऊपर वाली जो है वो फिटिंग फिट हो चुकी है। अब आपने इसके ऊपर वाली जो फिटिंग है उसको इसके ऊपर रखना है। इसको से ये बहुत ज़्यादा डस्टी हुआ है, लेकिन इसका ये है कि आप इसको इजीली गाइस इसको इस तरह फिट कर दें। उसके बाद हम इसको चेक करते हैं। गाइस ये अब बिल्कुल फिट हो चुका है हर तरीके से। लेट्स चेक आउट। कीबोर्ड की फिटिंग भी सही हो गई है, प्रेसिंग भी हो रही है। अब इसको चेक करते हैं गाइस हाउ इट्स वर्क। लाइक गाइस ये वीडियो थी, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल इफ़ यू लाइक माई वीडियो, प्लीज़